हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए आंचल नाम के लिए बेहतरीन शायरी। दोस्तों, शायरी आपको पसंद आएगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, शायरी स्टार्ट करते हैं। मुझे पता नहीं है कि मैं एक बेहतरीन दोस्त हूँ या नहीं। मुझे नहीं पता कि मैं एक बेहतरीन दोस्त हूँ या नहीं, लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि जिसके साथ मेरी दोस्ती है जिसके साथ मेरी दोस्ती है वे बहुत बेहतरीन है। बोलना तो सब लोग जानते हैं, पर कब क्या और क्या बोलना है ये बहुत कम लोग जानते हैं। पर कब और क्या बोलना है ये बहुत ही कम लोग जानते हैं।